अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, क्या हाल चाल है। प्यारे दोस्तों, आपको दरिया रावी के बारे में एक नई अपडेट देने जा रहे हैं कि दरिया रावी के अंदर बहुत ही ज़्यादा हालात ख़राब हो गए हैं। वज़ीर आला पंजाब ने बाकायदा से इसके लिए फ़ौज को पहले ही अलर्ट कर दिया था, लेकिन फिर भी सैलाब की वजह से बहुत ही ज़्यादा नुकसान हो रहा है। आपको हाल ही में नई अपडेट के बारे में बता दें कि इंडिया धड़ाधड़ पानी छोड़ रहा है, जिसकी वजह से पाकिस्तान के पंजाब के अंदर बहुत ही ज़्यादा नुकसान हो रहा है। आपको मज़ीद बताते चलें कि पानी के दबाव और प्रेशर की वजह से एक और पुल टूट गया, जिसकी वजह से हज़ारों जानें बर्बाद हो गईं, उनको नुकसान हुआ और उनके घर-बार जो कि उनके वहाँ पर रहते थे, उनका अलहदा नुकसान हुआ। तो इमदाद के लिए फ़ौज पहुँच चुकी है, लेकिन शर्मनाक बात ये है कि इंडिया पानी बार-बार ज़्यादा से ज़्यादा पानी छोड़ रहा है, जिसकी वजह से पाकिस्तान को बहुत ही ज़्यादा नुकसान हो रहा है। चाहिए तो ये था कि इंडिया को पाकिस्तान की मदद करनी चाहिए थी, हालाँकि पाकिस्तान की वो मदद नहीं कर रहा है। तो उम्मीद करते हैं वीडियो पसंद आई होगी।